एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में मिको नाम का एक शरारती छोटा बंदर रहता था। मिको अपनी शरारती मुस्कान और अन्य जानवरों पर चालें चलाने के लिए जाना जाता था। एक धूप भरी सुबह मिको अपनी सामान्य शरारतों में लगा हुआ था जब उसने कुछ ऐसा देखा जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। जंगल के किनारे के पास एक छोटी बच्ची भटकती हुई। शिशु लड़की का नाम लिली था और उसने अभी अभी अपने दम पर चलना सीखा था। उसकी बड़ी नीली आंखें जिज्ञासा से चमक रही थीं जब वह ऊंचे पेड़ों और रंगीन फूलों को देख रही थी। मिको अपनी जिज्ञासु प्रकृति के साथ तुरंत ही सम्मोहित हो गया। वह अपनी जगह से नीचे झूलकर आया और लिली के ठीक सामने हल्के से गिरा। शुरुआत में लिली अचानक प्रकट हुई फुर्तीली छोटी जीव से चौंक गई, लेकिन जल्द ही उसकी हंसी छूट गई और उसका डर आकर्षण में बदल गया। उसने अपना छोटा हाथ मिको के नरम फर को छूने के लिए बढ़ाया। बंदर, हमेशा मनोरंजन करने वाला, ने अपने सबसे बेहतरीन करतब दिखाने का फैसला किया। उसने समरसॉल्ट किया, कार्टव हील किया और यहाँ तक कि अपनी नाक पर एक छोटा सा टहनी भी संतुलित की, जिससे लिली की हंसी छूट गई। जितनी ज्यादा लिली हंसती, उतना ही साहसी मिको होता गया। उसने पास में हो रही पिकनिक से उड़कर आई एक टोपी उठाई, उसे स्टाइल से अपने सिर पर रख लिया और उसने दूर से देखे हुए इंसानों की नकल करना शुरू कर दिया। लिली ने खुशी से ताली बजाई, उसकी हंसी जंगल में गूंज उठी। अपनी नई मित्र से प्रोत्साहित होकर मिको शाखा से शाखा लटकते हुए नाचने लगा और खुशी से चहकते हुए एक छोटा सा गाना गाने की भी कोशिश की। हालांकि मिको की हर हरकत के साथ सैंडी नाम की एक छोटी गिलहरी आश्चर्य और थोड़ी सी खींच से उन्हें देख रही थी। अरे मिको, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ ज्यादा ही कर रहे हो? सैंडी ने चहचहाते हुए कहा। हालांकि मिको बहुत व्यस्त था, इसलिए उसने ध्यान नहीं दिया। तभी सूरज क्षितिज के पीछे डूबने लगा, आसमान को नारंगी और गुलाबी रंगों से रंगते हुए। लिली ने जम्हाई ली और मिको को एहसास हुआ कि उसे अब घर लौटना चाहिए। धीरे से उसने उसे जंगल के किनारे तक ले गया, जहाँ उसकी माँ उसे बुला रही थी। जैसे ही लिली ने अलविदा कहने के लिए हाथ हिलाया, मिको ने अपनी सबसे चंचल मुस्कुराहट और एक शरारती झपकी। उस दिन लिली मजेदार बंदर की कहानियाँ लेकर घर गई और मिको गर्व से भरे अपने जंगल लौटा, ये जानकर कि उसने एक नया दोस्त बना लिया है। और हालांकि सैंडी ने शरारत भरे अंदाज में उसे डांटा, वह भी हंसी में शामिल हो गई, क्योंकि सभी जानते थे कि इन खुशी के पलों में एक जिज्ञासु छोटी लड़की और एक नटखट बंदर के बीच एक खास बंधन बन गया था।